छींक की दुआएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब तुम में से किसी को छींक आए तो उसे कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। हर किस्म की तारीफ अल्लाह ही के लिए है। दोस्त या भाई को कहना चाहिए यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। और जब उसका भाई उसे ये कहे तो वो ये कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त करे। अगर काफिर छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो कहा जाए यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त करे।